9 दिन तक अपनी जो बाइक है वो सर्विस सेंटर में खड़ी थी। मेरे इंजन से कुछ ज़्यादा ही टैपिट नॉइस आने लगा। सेकेंडरी देर इज़ अ इशू विद द थ्रॉटल रिस्पॉन्स। इट इज़ अ टॉर्की मशीन, दैट टॉर्क वो ख़राब हो रहा है। सो व्हाट ग्लव्स एम आई गोना बाय? सो ऑलराइट, आई थिंक वी हैव रीच्ड। देयर यू सी गियर्स चेन्नई। प्राइस के हिसाब से जो क्वालिटी है, दिस डज नॉट फील दैट ग्रेट। आई एम लीनिंग टुवर्ड्स दिस। I think it's about to rain. Hey, what is up? Welcome to Rotomind. What a beautiful evening. I can't believe this is just 5 p.m. Chennai is really hot. so the entire country. So first of all, apologies. Pura April month went dry. I couldn't record much. I couldn't post much. I have my own set of reasons. First of all, first 9 days the bike was in service center. Plus, I was in my hometown for 7 days. One of my close family members passed away. And then the bike went inside the break-in period again, 500 kilometers. So you must have guessed it already what the issue could have been. So with all of these, I couldn't really ride during the month of April. तो मैंने कुछ record ही नहीं किया. So this month is going to be very good because I'm planning for a ride that's over 1200 kilometers. And second reason why I'm going out today is we are going to buy a riding gear, and that is going to be a new pair of gloves. So the one that I'm using right now is kind of torn apart. Iske ungliyan, like if you see, I don't know if it's visible, if you see there are holes in this. So I'm really not enjoying this. I need to buy something good, under budget of course. So let's discuss each and everything on the road, and I'll tell you guys what happened with the bike, which gloves am I gonna buy, and I might not discuss in detail about the ride, maybe in the next video, but I'm gonna just give you a gist of what is going to happen. Let's get started. Feels nice to be on the road. What a beautiful weather. It's बस 5:10 हो रहे हैं. It's like it's getting cloudy. I hope it rains, and it rains a lot, ताकि मौसम थोड़ा cool down हो जाए. Dude, our country is burning. It's so bloody hot these days. So happy to ride in such weather. April had been really tough. जैसे मैंने आपको कहा, I lost somebody in the family. 9 दिन तक अपनी जो बाइक है वो सर्विस सेंटर में खड़ी थी. And then given the heat and everything, I couldn't really ride. Plus the break-in, it was goddamn difficult. Alright, let me tell you what happened exactly. So अगर आपको याद होगा तो मेरी प्रीवियस ओनरशिप वीडियो में, अगर आपने नहीं देखा तो टॉप राइट में आपको मिल जाएगा उसका कार्ड. मैंने कहा था कि मुझे टैपिट नॉइस इशू आया, एंड दी सर्विस सेंटर गाइज एट वेलेचेरी दे टोल्ड मी कि हमने आपका शिम कैलकुलेशन कर दिया है एंड द टैपिट नॉइस शुड बी गॉन. एंड इट वाज एक्चुअली गॉन. इट वाज नॉट टोटली गॉन, बट हाँ, एक हद तक रिड्यूस हो गया था. आई वॉज प्रेटी हैप्पी. एंड मैंने फिर अपना सर्विस सेंटर स्विच किया. रॉयपुरम में गया, मैंने अपना थर्ड सर्विस करवाया. आई नो अंडर 7000, मैंने अंडर 8000 मैंने अपना थर्ड सर्विस नहीं सेकंड सर्विस करवा लिया. बट ड्यूरिंग दैट टाइम व्हाट हैपेंड इज़ मेरे इंजन से कुछ ज़्यादा ही टैपिट नॉइस आने लगा. एंड दैट टैपिट नॉइस वाज सो प्रोमिनेंट कि मैं अगर अभी एक्सेलरेट करूँ तो वो इंजन नॉइस के साथ जो क्लिकिंग साउंड है ना, वो भी इंक्रीज़ हो रहा था विद द RPM इंक्रीज. एंड विद द RPM डिक्रीजेस, दैट नॉइस डिक्रीज एज वेल. एंड दैट काइंड ऑफ बग मी. अब उसके वजह से क्या हो गया ना, माइलेज एकदम मार खा रही थी गाड़ी की. ठीक है. सेकेंडरी, गाड़ी की परफॉर्मेंस, ओ माई गॉड, इट वाज लाइक आई वाज राइडिंग अ व्हीकल दैट्स ऑलरेडी 10 years रिडन. इतना ज़्यादा मार खा रहा था पूरा मशीन. आई वाज नॉट हैप्पी विद इट. सेकेंडरी, देर इज़ अ इशू विद द थ्रॉटल रिस्पॉन्स. नाउ हो क्या रहा है, मैंने पुल द थ्रॉटल, अगर आपने अभी नोटिस किया तो इमीडिएटली पिक हो रहा है, राइट. अभी ये इशू अभी है, बट हो क्या रहा है कि मैं जैसे थ्रॉटल दे रहा हूँ एट अराउंड 3000 to 5000 RPM, 3000 to 4000 RPM, बाइक 1 या 2 सेकेंड के लिए रुक जा रही है. इट्स लाइक इट्स नॉट रिस्पॉन्डिंग, इट्स जस्ट मूविंग बिकॉज इट इज़ कैरिंग दैट मोमेंटम. एंड ये चीज़ काफ़ी डेंजरस हो सकती है ड्यूरिंग दी ओवरटेक, जैसे अभी हुआ. अभी मैंने एक्सेलरेट कर दिया है, बट इट टुक इट स्वीट टाइम टू
to push me forward. Now it's not just the RPM rising or या गाड़ी का momentum कह लो, it is supposed to, it is a torquey machine, that torque वो ख़राब हो रहा है. और आई थॉट कि ये एयर फिल्टर का इशू है. तो जब मैंने सर्विसिंग के लिए दिया तो मैंने बोला भैया टैपेट नॉइस के साथ आप एयर फिल्टर भी चेंज करा दो, क्या पता एयर फिल्टर बहुत ज़्यादा गंदा हो गया हो, क्योंकि जिस रूट में मैं राइड करता हूँ वो एक्चुअली बहुत डस्टी है. इट्स वेरी डस्टी, इट्स नॉट अ रियली गुड रूट. एंड देन अनदर इशू वाज द पोगो स्टिक वॉबल. अगर आपने मेरा प्रीवियस राइड वीडियो देखा है जहाँ पे मैं कुंभकोणम गया था, वहाँ पे राइड के फर्स्ट 70 किलोमीटर्स पर ही मेरे टायर का प्रेशर एकदम ख़त्म हो गया था, 10 पे आ गया था. एंड टायर प्रेशर कभी 40 पे चला जा रहा था. माई टायर वॉज वॉबलिंग लाइक दिस, जहाँ पे मैंने इसके बारे में बात करा है उस वीडियो में. अब वो इशू भी था, राइट. ड्यूरिंग द फर्स्ट सर्विस व्हेन आई टोल्ड द सर्विस सेंटर्स गाय, उन्होंने बोला वी हैव एडजस्टेड योर स्पोक्स, ये इशू नहीं होगा. सेकेंडरी आई केप्ट अ टायर प्रेशर ऑफ 22 and 40. आई थॉट उसके वजह से वो इशू नहीं आना चाहिए, एंड इट डिड रिजॉल्व द इशू. वो इशू नहीं हुआ मुझे. बट देन ड्यूरिंग द ट्रिप टू कुंभकोणम आई रियलाइज कि ये इशू बहुत ज़्यादा हो रहा है, एंड इट इज़ नॉट रिलेटेड टू द टायर प्रेशर. इट हैज़ समथिंग टू डू विद द व्हील अलाइनमेंट. बट उतना क्लिक नहीं हुआ. द व्हील अलाइनमेंट थिंग, द सर्विस सेंटर देमसेल्फ एट रायपुरम, दे टोल्ड मी कि आपका व्हील अलाइनमेंट सही नहीं है सर, आपको व्हील को अलाइन कराना पड़ेगा वापस. एंड आई वाज लाइक ओके, आप ही करा दो. इनिशियली दे रिफ्यूज बिकॉज दे डोंट हैव द इक्विपमेंट्स. मैंने बाहर पता किया 2-3 जगह. दे सेड कि सर आप सर्विस सेंटर ले जाओ, वारंटी में है, इट विल बी अ बेटर ऑप्शन. सो जब ये टैपेट नॉइस हुआ, आई वाज लाइक ओके, एयर फिल्टर भी करवा लेते हैं, व्हील अलाइनमेंट भी करवा लेते हैं. सो आई जस्ट गेव देम द मशीन. आफ्टर 3 days व्हाट दे टेल मी इज़, सर आपको शिम कैलकुलेशन में दिक्कत आ रही है, हमें मल्टीपल आउटपुट्स मिल रहे हैं एंड वी नीड सम टाइम. ये दूसरे दिन का मेरा कॉन्वर्जेसन है. एंड दे सेड विल गिव द व्हीकल टू यू टुमारो. तो जब मैं अगले दिन गया, दे अगेन सेड कि सर काम चल रहा है, हुआ नहीं है, शिम कैलकुलेशन में दिक्कत आ रही है. तो मैंने बोला अगर इतनी दिक्कत आ रही है सर, आप इंजन हेड क्यों नहीं रिप्लेस कर देते, क्योंकि ये शिम कैलकुलेशन का लफड़ा ऑलरेडी हो चुका है. यू गाइज आर ऑल्सो सेइंग देयर इज इशू विद द आउटपुट, सो वाई आर यू डिलेइंग इट. मुझे उसके लिए उनके साथ थोड़ी आर्ग्यूमेंट करनी पड़ी, बट दे अग्रीड, नाइस पीपल, दे अग्रीड टू रिप्लेस द हेड रिप्लेस हुआ अंडर वारंटी. दे केप्ट द व्हीकल फॉर 7 days. 7वें दिन मुझे मेरी बाइक मिल गई. इट वॉज सॉर्टेड आउट. व्हील अलाइनमेंट भी उन्होंने करके दिया, बट आई हैड टू पे फॉर इट 900 रुपीज़ प्लस एयर फिल्टर. सो ओवरऑल मेरा अराउंड विद द सिल्वर पॉइंट्स एट द हीरो ऐप, मुझे अराउंड 950 रुपीज़ का खर्चा पड़ा टोटल. एंड मेरा इंजन हेड रिप्लेस हो गया. सो दैट्स वाई आई टोल्ड यू कि मेरी गाड़ी ब्रेक इन पे चले गई वापस. तो अब नया इंजन हेड लगा, तो फिर अगेन द बाइक वेंट इनसाइड अ ब्रेकिंग पीरियड. 200 किलोमीटर्स इज़ व्हाट द सर्विस सेंटर सजेस्टेड, बट आई फाउंड दैट कि 200 तक भी मेरी गाड़ी का पिकअप बहुत माइल था. इट नीडेड सम मोर टाइम टू प्रॉपरली एडजस्ट. तो आई डिसाइडेड टू गो बाय 500 किलोमीटर्स वाला. एंड फॉर फर्स्ट 500 किलोमीटर्स आई रोड द बाइक pretty neat under 5000 rpm, at times accelerating a little bit to open up the engine, but not more than that. अब मेरा ब्रेक इन कल ख़त्म हुआ है एंड आई टुक इट फॉर अ स्पिन. मैं माइकल मूवी के लिए गया था. आई होप यू गाइस हैव सीन इट एज वेल. ओह वाओ डूड, आई एम आई डोंट नो किसकी गलती है. कार वाले ने इंडिकेटर नहीं दिया. आई थिंक द बाइक गाय डिड नॉट एंटिसिपेट कि वो यू टर्न लेगा. हाँ, दैट्स व्हाई आई ऑलवेज राइड डिफेंसिव. ऑलराइट, सो आई होप आपने माइकल मूवी देखी हो. इट वाज अ गुड मूवी. सो 500 किलोमीटर हो गए. नाउ ओवरऑल बाइक की जो परफॉर्मेंस है बहुत अच्छी हो गई है, बहुत अच्छा इंप्रूवमेंट आया है. जो इंजन से जो टिकिंग साउंड था वो गायब हो गया है. ओवरऑल रियली हैप्पी विद द इंजन नाउ, प्लस द परफॉर्मेंस एंड द माइलेज. ओ माई गॉड, व्हाट एन इम्प्रूवमेंट. यू विल नॉट बिलीव, मेरे कल आई डिड नॉट रीसेट माई ट्रिप 1. इफ़ यू सी, कल मैं जो राइड पे जाकर आया था, माई ट्रिप मीटर शोज अराउंड 70 kilometers एट द रेंज ऑफ एवरेज फ्यूल ऑफ 41, एंड दैट कम्स टू अराउंड 37 kilometers, 37-38 kilometers per liter, right? एंड माई ट्रिप 2 में अभी 263 हो चुके हैं एट 39 एवरेज फ्यूल इकोनॉमी. दैट्स बेसिकली अराउंड 35-36
एंड ये पूरा सिटी राइड है, हाईवे का मैं बात ही नहीं कर रहा हूँ। अर्लियर हाईवेज पे मेरे को 36-37 मिलते थे, अभी सिटी पे इतना मिल रहा है आफ्टर द इंजन हेड रिप्लेसमेंट। द बाइक फील स्मूथ, माइलेज इंप्रूव हुआ है, परफॉर्मेंस इंप्रूव हुआ है। गियर शिफ्टिंग का जो मेरा इशू था वो भी रिजॉल्व हो चुका है, आई डोंट नो हाउ बट इट्स नो मोर, सो आई एम प्रीटी हैप्पी. So yeah, so that's how the tappet noise issue is going to get resolved. All your shim calculations, all of it is BS. Don't fall for it. Get your engine head replaced. Air filter उन्होंने change कर दिया, wheel alignment हो गया. The only issue that is pending is the throttle response. अब वो 2 या 3 चीज़ों का मिक्सचर हो सकता है, राइट? ये पुराने एक्सपल्स में एक इशू था फ्यूल पंप का, जहाँ पे आपका फ्यूल पंप ख़राब हो जाता है, यू हैव टू रिप्लेस इट. जो एयर कंबशन है वो पूरा हो नहीं पाता जब आप उसको ना थ्रॉटल खींचते हो, उसमें थोड़ा टाइम लगता है, एंड दैट्स व्हाई योर व्हीकल रिस्पॉन्स इज़ डिलेड. सेकेंड कुड बी द फ्यूल फिल्टर, जो कि बस 180 रुपीज़ का फिक्स है. इतने कम रुपए का पार्ट है एक, जिसको आप हीरो के ऐप से ही परचेज कर सकते हो. बट आई एम नॉट श्योर व्हाट कुड बी द इशू. सो आई एम गोना टेक इट बैक टू द सर्विस सेंटर नेक्स्ट वीक एंड आई एम गोना टेल देम दिस इज़ द इशू, टेल मी व्हाट आई कैन डू. बिफोर दैट मैं अपने गाड़ी पे एक फुल टैंक कराऊंगा थ्रू इंडियन ऑयल का X95 एंड आई विल सी इफ दैट इशू एग्जिस्ट. इट कुड बी the fuel air combustion, because Xpulse uses 12:1, 12:9. I mean, it's a high combustion machine, so I believe normal petrol might not be suitable for this particular unit. So I'm going to experiment with a high octane fuel and we'll see क्या होता है. I'll keep you guys posted. Alright, so right now we are headed to Gear Powers, Velachery, a well-known gear store in the state. काफ़ी हाईली रेटेड प्लेस था वो. गूगल पे अराउंड 1.4 के लोगों ने उसको रेट कर रखा था, अराउंड 4.5 की रेटिंग थी. द स्टोर लुक गुड. सो आई बेसिकली नीड टू बाई अ पेयर ऑफ ग्लव्स, बिकॉज ये वाले ग्लव्स अगर आप देख रहे हो तो यू कैन सी माई स्किन हियर, राइट? इट्स नॉट सेफ, इट्स गॉन. ये मैंने 600 रुपये के अमेजोन से ख़रीदे थे 3 साल पहले. इट हैज़ लास्टेड फॉर सो लॉन्ग, बट आई एम नॉट गोना थ्रो दिस अवे, इट्स गोना बी विथ मी एज मेमोरी. तो अब राइडिंग ग्लव्स एक नेसेसिटी भी है, एंड अनदर रीज़न टू परचेज अ गुड राइडिंग ग्लव इज़ बिकॉज आई एम प्लानिंग फॉर अ लॉन्ग राइड. सो द राइड का जो सिर्फ ट्रैवल अप एंड डाउन का जो डिस्टेंस होगा वो क्लोज टू 1200 या 1300 किलोमीटर्स होगा, डिपेंडिंग ऑन which route I take. Either route 1200 kilometers is guaranteed, and I only have 3 days to complete the entire trip. तो मुझे एक दिन में 600 अप करना है, एक दिन में 600 डाउन करना है, and 1 day to just look around and rest. I'm on a very tight schedule and tight budget as well. अब to talk about it in detail, if you want, follow me on Instagram. I will definitely update there. So what gloves am I going to buy? So मेरे पास 3 ऑप्शंस हैं, राइट? फर्स्ट वन इज़ माय फेवरेट एक्सॉर का गेटर. तो एक्सॉर गेटर जो है वो अराउंड 2400 के पड़ते हैं. फुल गॉन्टलेट है, माइंड यू. पिंकी फिंगर प्रोटेक्शन मिलता है, पाम स्लाइडर्स है, नकल प्रोटेक्शन है. इट्स अ वेरी गुड फुल गॉन्टलेट ग्लव्स अंडर बजट. तो वो मेरा एक फर्स्ट चॉइस है इफ़ इट्स अवेलेबल. इफ़ नॉट आई विल गो विद द राइनॉक्स एयर GT, which is again मेरे बजट से थोड़ा ऊपर है. so that will cost me around 3100. ऑनलाइन स्टोर्स में, ऑफलाइन में, let's see if they have it. if not, let's see what's the cost if they do. The other choice, the other 2 choices are Vitara का whole shot, if not Rida का Airwave. both are expensive, way above my budget. 3600 3700 approximately दोनों का प्राइस है. so that's expensive for my pocket right now, but let's see. All right, I think we've reached. There you see Gears Chennai on the right. You just have to take a U-turn. Gears Chennai, Axar specific shop है. I think Gator तो मिल जाना चाहिए. I am super excited, dude. मैं भी शॉप में आ चुका हूँ, ठीक है. देयर आर लॉट ऑफ पीपल एंड आई एम प्रीटी शाई टू रिकॉर्ड, बट हियर आर द ऑप्शंस. सो दीज आर द बाइजन प्रो गियर, ओके. इसका MRP हियर इट्स रिटन एज 3500. दीज आर गुड. दीज आर Inox GT
SP gloves. मुझे ये इतने पसंद नहीं आए. I don't know. I mean प्राइस के हिसाब से जो क्वालिटी है, दिस डज नॉट फील दैट ग्रेट. These are Vitera Pro Shifters. These are really good but very expensive. And this is the Whole Shot Vitera, one of the best gloves I've ever worn. This has your protection, your at the ankle, knuckle protection, palm sliders. I am leaning towards this. Let's see. So these are the Vitera Whole Shot. These are pretty good, pretty hefty actually. I found like these are the best. हाँ, इसका जो hook है, it's like this strap. It's not like you just put it up in the velcro. So yeah, overall semi gauntlet, these are pretty good. I'm leaning towards these. These are the Rhinox GTSP, Air GTSP. This is pretty light. Okay, this is really light and it's very cushiony as well compared to the Whole Shot one. But I don't know, मुझे ये थोड़ा quality wise लग रहा है कि it's not that good. I think इसका stitching and इसका fit and finish overall I really find it odd a little. So this one. Guess what we've got? These are the Vitera Whole Shot. Dude, these are bloody amazing. Really good gloves. Wow, the break-in is going to be tough. The grip feels really nice. Dude, the glove feels nice actually. I'm not used to having these palm sliders and everything, right? तो जब आप इसको हैंडल को पकड़ते हो तो एकदम अलग सी एक फीलिंग आती है. You don't feel like you're riding your usual bike. The handle feels really, you know, the overall जब आप बाइक को पकड़ रहे हो, I feel like it's very light. I don't know how to explain that feel. ऐसा लगता है बाइक के आप कंट्रोल में हो मैं जब इस ग्लव को पहन के चला रहा हूँ. तो the more you wear, the more you will ease in. There is a break-in period for every riding gear. तो अभी ना थोड़ा ऐसा लग रहा है कि मैंने कुछ तो ऐसा पहन रखा है जो मेरे हाथ के मोशन को बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्ट कर रहा है. बट इन अ कपल ऑफ डेज द material will ease out a little and you will feel a bit more comfortable with the gloves. So I'm super excited to test these out. Stay tuned. Do follow me on Instagram if you haven't. I might post a very simple review for this. So let's see. But after wearing these I really felt like okay, this is worth the money. So actually this costed me 3,499 rupees. I tried bargaining a bit for the discount but they were like sir MRP पे कोई discount नहीं है. If we give you a discount then you'll have issues with the bill and warranty. So basically अगर glove में कुछ भी issue आता है, if I want to claim warranty then I have to email Vitera and for shipping I have to bring it to them. These guys will take care of the shipment and the courier charges. So we are sorted there. It was a good investment. So yes guys, that was the video. I really hope you guys enjoyed it. कुछ बाइक के इश्यूज़ के बारे में बात हुई, राइड के बारे में ज़्यादा नहीं किया हमने. येस 1200 किलोमीटर्स एंड अबव की राइड होने वाली है फॉर श्योर. उसके लिए मैं थोड़ा प्लान कर रहा हूँ. लेट्स सी हाउ थिंग्स विल टर्न आउट टू बी. So if you haven't followed me on Insta yet, do drop a follow. If you haven't subscribed here on YouTube, please don't forget to subscribe. And I really hope you guys enjoyed the video. Don't forget to drop a like and I'll see you guys in the next one. Until then, take care, ride safe and have fun. Bye.